तो भाई साउंड इफेक्ट लगाने के लिए सबसे पहले आप लोग को अपने कैपकट एप्लीकेशन को ओपन करना है। इसको प्रॉक्सी वीपीएन से कनेक्ट कर लेना है। फिर इसको ओपन करते हैं। देखो ओपन हो रहा है। इसको मैंने अपडेट कर रखा है, एकदम नए तरीके से बताता हूँ। तो न्यू वीडियो पे टाइप करेंगे। फिर यहाँ से अलाउ लिमिटेशन एक्सेस पे यहाँ से अपना वीडियो को भी कोई सा भी सेलेक्ट कर लेना है। और जैसे कि मैं ये वाला वीडियो सेलेक्ट कर लिया, अब इसको यहाँ से ऐड कर लेना है। इसको यहाँ सो से गाइस ऐड कर आज हम लेना है। देखो बताएंगे अपने वीडियो में थोड़ा सा साउंड डाउनलोडिंग इफेक्ट लेगा, कैसे लगाएं एकदम। ऐड कर लेना है अपना वीडियो। जैसे कि मैं अपना वीडियो यहाँ से ऐड कर लिया। देखो ऐड हो रहा है कैपकट में, इसको अलाउ कर देना है। फिर यहाँ से इसको ऐड कर लेना है। अब देखो ये ऐड हो चुका है। देखो कुछ प्रोसेसिंग लेगा, लोडिंग देखो यहाँ पे दिख रहा है, लोडिंग ले रहा है। फिर इसको ये वीडियो ऐड हो चुका है। तो भाई पूरी तरीके से ऐड है। वीडियो जैसे कि मैं यहाँ पे एक एनिमेशन लगाता हूँ। अब यहाँ से एक मैंने एनिमेशन लगा लिया। फिर यहाँ से काफ़ी सारे एनिमेशन ओपन हो रहे हैं। देखो इसको मैंने जैसे लगाया, हम इसको बताएंगे अपने वीडियो में। लगा लिया। अब यहाँ से मुझे साउंड इफेक्ट लगाना है। तो साउंड इफेक्ट लगाने के लिए ऑडियो पे टाइप करेंगे, फिर यहाँ से साउंड पे टाइप करेंगे। फिर यहाँ से साउंड को अपने क्लिक वाला साउंड लगाना है मुझे। तो क्लिक वाला यहाँ पे सर्च मारेंगे। जैसे कि मैं देखो ये वाला साउंड मुझे अच्छा लगा, तो इसको यहीं से इसकी वॉल्यूम थोड़ा 470। अब देखो आज हम बताएंगे अपने वीडियो में साउंड लग गया। आज हम बताएंगे देखो लग गया। तो इसी तरह का साउंड इफेक्ट लगाने के लिए मुझे मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लो।